आज हम आपसे बातें करने आए हैं कोल्ड और कफ के होम रेमेडीज के बारे में। हाँ, जो अविका को होता है तो मम्मा क्या देती है घर में वो बताएंगे आप सभी को। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं उससे पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक माय वीडियो एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ कोल्ड एंड कफ के लिए जो होम रेमेडीज़ मैं यूज़ करती हूँ मेरी बेटी के लिए वो बताने जा रही हूँ। कोल्ड एंड कफ आप सभी जानते हैं कि छोटे बच्चों में जैसे ही सीज़न चेंज होता है वो होने ही लगता है। मैं मेरी बेटी के साथ जो एक्सपीरियंस करती हूँ वो आपके साथ शेयर करती हूँ। हो सकता है सेम एक्सपीरियंस आप अपने बच्चे के साथ करते होंगे, पर हर बच्चे का अलग अलग तरीका और अलग अलग सिम्टम्स होता है। तो पहला होम रेमेडीज़ जो कि कोल्ड एंड कफ में सबसे अच्छा होता है दैट इज़ सरसों का तेल। मैं बातें कर रही थी सरसों के तेल के बारे में। सरसों के तेल को हम अगर गरम करके लहसुन के साथ पका के लहसुन को उसमें पका दें और उसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल के भी पका लें तो वो जो तेल हल्का गुनगुना हम अपने बच्चे को पैर में, हाथ में, गले पे, चेस्ट पे, पीठ में, इन सभी जगहों पे लगाएंगे तो कोल्ड और कफ जैसे जो भी प्रॉब्लम है, जैसे बच्चों को कफ जकड़ लेता है, जब उनके गले में कफ रहेगा, उनके चेस्ट में रहेगा, वो सब अपने आप लूज़ हो जाएगा और वो मे बी उनके पॉटी के थ्रू या उनके नाक या मुंह के थ्रू निकल के बाहर आ जाएगा। तो सबसे मतलब अच्छा होम रेमेडीज़ आप बोल सकते हो कि सरसों का तेल। अभी गणपति से पहले मेरी बेटी को भी सर्दी हुई थी और उसको रनिंग नोज़ था। तो मैंने क्या किया था कि उसको सरसों का तेल लगाया पकाकर और सॉक्स पहना दिया। दिन भर में 3 बार मैंने ऐसे किया। और दूसरा जो मैं होम रेमेडीज़ यूज़ करती हूँ वो है जिंजर ग्रेट करके उसका रस निकाल लो और उस रस के साथ मध को मिलाकर चम्मच में डालकर आप बच्चे को दिन भर में 2 या 3 बार दे सकते हो। जैसे कि मेरी बेटी को मैंने अभी 2 दिन पहले दिया था, गणपति के पहले मैंने उसको दिया था। तो ये जो सेकेंड रेमेडी है ये उसको बहुत काम किया, ये उसको बहुत फ़ायदा किया। तो हम ये भी एक सेकेंड रेमेडीज़ जो जिंजर और हनी वाला है ये बहुत आसानी से बना सकते हैं, जिसका वीडियो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। थिंग हम क्या कर सकते हैं कि जो हमने जिंजर ग्रेट करके उसका रस निकाला है तो उसमें हम 2-3 बूंद लेमन का डाल दें और हनी मिक्स कर दें, वो भी बच्चे को फ़ायदा करता है। बट ये चीज़ आप हमेशा याद रखेंगे कि ये सब चीज़ जो आप करेंगे वो 1 साल से ऊपर के बच्चों के साथ ही कर सकते हैं। 1 साल से कम उम्र के बच्चों को आप ये सब नहीं देंगे, जैसे जिंजर, हनी, लेमन, ये रेमेडीज़ आप एक साल से कम उम्र के बच्चों के साथ नहीं कर सकते हैं। जब मेरी बेटी 1 साल से कम उम्र की थी तो मैं ज़्यादातर उसके लिए सरसों का तेल का ही यूज़ करती थी। और एक चीज़ मैं यूज़ करती थी जो कि घुटी।
घुटी मैं बनाती थी, उसको अपने ब्रेस्ट मिल्क के साथ देती थी। जब वो थोड़ी 1 साल की हो गई तब मैंने उसको थोड़ा पानी में डालकर देना शुरू किया। घुटी कैसे बनाएंगे? घुटी बनाने का तरीका क्या है कि घुटी बनाने में क्या क्या चाहिए हमें हल्दी की गाठी चाहिए। अगर आपके पास हल्दी की गाठी नहीं है तो आप हल्दी का पाउडर यूज़ कर सकते हैं। फिर हमें एक डेट चाहिए, ड्राई डेट। फिर हमें एक आलमंड चाहिए और जायफल, नटमेग। इन सभी को घिस कर आप मिक्स करें और बच्चे को एक छोटे चम्मच 1 टेबलस्पून में आइदर अपने ब्रेस्ट मिल्क के साथ या वाटर के साथ बच्चे को पिला दें। मेरी बेटी को जब मैं पिलाती थी तो उसको वो बहुत पसंद आता था। वो छोटी थी, 1 साल से पहले भी मैं उसको ब्रेस्ट मिल्क के साथ देती थी, जायफल, हल्दी और आलमंड को घिस के। आप ये याद रखें कि छोटे बच्चों को जब आप घिस के वो दे रहे हैं तो बहुत लिटिल अमाउंट में देंगे। जैसे आपने हल्दी को घिसा तो बस एक बार घिसेंगे, जायफल को भी बस 1 सर्कल में घिसेंगे। आप इसी तरह आलमंड को भी 1 सर्कल में ही घिसेंगे। दैट मीन्स 1 सर्कल मीन्स आप उसको ऐसा घिसे आपने, बस हो गया। जायफल ज़्यादा नहीं देंगे क्योंकि वो गर्मी भी करेगा बच्चों के पेट में। तो आप ये घुटी का यूज़ कर सकते हैं। आप लगे तो ठंडी के टाइम में आप हर दिन घुटी यूज़ कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। जिससे अगर आप घुटी नहीं देते हैं तो जायफल दे दें, घिस के जायफल को दूध में मिला के दे दें। ये चीज़ बहुत काम करता है। ये मेरी बेटी को मैंने 1.5 साल तक कंटिन्यू दिया है। कंटिन्यू इन द सेंस कि ठंडियों में, गर्मी में मैं नहीं देती थी क्योंकि गर्मी में जनरली बच्चों को सर्दी खांसी बहुत कम होता है। नेक्स्ट थिंग, अगर आपके बच्चे को सर्दी है और उसका नाक बंद है, उस केस में हम क्या करें? उस केस में हम उनको भाप दे सकते हैं, स्टीम दे सकते हैं। अगर आप स्टीम नहीं दे रहे हैं तो मुझे डॉक्टर ने बताया था सलाइन वाटर के एक ड्रॉप बच्चे के नोज़ में डाल दो तो बच्चा उसके नाक बंद नहीं होंगे और वो उसको सांस लेने में तकलीफ़ नहीं होगी। आप जब बच्चे का नोज़ बंद हो या सर्दी से और उसको कफ बहुत ज़्यादा है, इन दैट केस आप कोशिश करें कि बच्चे को जितना हो सके लिक्विड डाइट दें। लिक्विड डाइट अगर बच्चा आपका ब्रेस्ट फीडिंग है तो उसको जितना हो सके ब्रेस्ट फीड कराइए। और अगर आपका बच्चा खा रहा है, मतलब 1-1.5 साल से ऊपर है, तो उसको जैसे आप कैरेट का जूस दे सकते हैं। आप उसको हल्का गुनगुना पानी देते रहे फॉर द टाइम। और आप उसको जब भी सुलाएं तो उसके हेड को थोड़ा इंक्लाइन रख के ही सुलाएं। हम बच्चों के लिए काढ़ा बना सकते हैं। बच्चों के लिए काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए तुलसी के पत्ते, जीरा और अदरक, और या तो हनी या गुड़। ये बनाने के लिए हम पैन में 1 कप पानी लेंगे। 1 कप पानी में 4 पत्ती तुलसी के, इतना छोटा अदरक का टुकड़ा घिस कर या उसको दबाकर आप उसमें डाल दें और स्मॉल टेबल स्पून से जीरा हम उसमें डाल दें और उस पानी को, 1 कप पानी को हम बॉईल करें और उसको इतना बॉईल करें कि वो आधा हो जाए। जब वो आधा हो जाएगा तो हम उसको छान लेंगे और उसमें या तो हनी या गुड़ मिला देंगे और वो हम बच्चे को चम्मच से 2 चम्मच करके दिन भर में 2 से 3 बार दे सकते हैं। नेक्स्ट हम कर सकते हैं कि अगर आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है तो तुलसी का पत्ता आप खिला सकते हैं उसको। मेरी बेटी जैसे तुलसी के पत्ते को खा लेती है तो मैं उसको सुबह 3-4 पत्तियाँ धोकर दे देती हूँ और फिर वही काम मैं शाम में करती हूँ, जिससे उसकी इम्यूनिटी भी अच्छी होगी। और तुलसी पत्ते खाने से, हम बड़ों को भी तुलसी पत्ते खाने से सर्दी खांसी ये सब तरह के जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व होते हैं।
कभी कभी जैसे मुझे है, मैं फ़ैन के नीचे सो जाती हूँ तो मुझे थ्रोट इन्फेक्शन होने लगता है। इन दैट केस अगर आप रात में तुलसी के पत्ते को पानी में भिगो के छोड़ दें और सुबह वो पानी आप पिए तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगा। थिंग वी कैन डू कि बच्चों को हम हल्दी वाली दूध दे सकते हैं। हल्दी वाली दूध मतलब हल्दी और दूध को बॉईल करके आप बच्चे को दे सकते हैं। बच्चों को हम हल्दी वाली दूध देते हैं तो उसको छन्नी से छान के देते हैं, बड़े तो वैसे ही पी लेते हैं। तो ये भी आप एक यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जो भी चीज़ मैं आपको बता रही हूँ ये सब मैं कर चुकी हूँ। मैंने इन सभी को अपनी बेटी पर यूज़ करके देखा है, तब जाकर मैं आपसे ये शेयर कर रही हूँ। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।